हाँ तो दोस्तों, कैसे हो आप। तो आज मैं आपको लेके जाने वाला हूँ वन प्लस और बोट के निक बैंड, जहाँ पर इंदौर में रिपेयरिंग होता है। वहाँ पर मैं आज आपको दिखाऊंगा कि देखिए, ये मराठा कॉम्प्लेक्स है, जेल रोड में डॉलर मार्केट से थोड़ा आगे पड़ता है। वहाँ से नीचे से होकर सीधे लास्ट वाली दुकान है, उस शॉप का नाम है आरडी। वहाँ पे निक बैंड, वॉच, वो सब जो छोटी मोटी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस रहते हैं वो सब रिपेयरिंग किया जाता है। हाँ तो दोस्तों, यहाँ के जो सोनू भैया है उनका व्यवहार तो कुछ अलग ही है। बहुत अच्छा नेचर है, बहुत अच्छा व्यवहार है दोस्तों। तो आइएगा ज़रूर इनकी शॉप पर आप।